हेलो हेलो बच्चों, दिस इज अथर्व। इनके पास बहुत सारे टॉयस हैं। अब ये प्लेइंग करेंगे टॉयस से। देखिए इनके पास लाइट कार है, बहुत सारे एनिमल्स हैं, बहुत सारे एनिमल्स हैं, जेलोफोन्स हैं। ये एक्सीडेंट हो गया था। ये फायर ट्रक है इनका, ये इनका एम्बुलेंस है। चलिए खेलिए। और इनकी सिस्टर्स हैं। हेलो सानवी। हेलो। हेलो, कैसे हो? ठीक हूँ मैं। देखो ये आपका टेडी है। आपके पास बहुत सारे टॉयस हैं। इसके साथ देखिए कितने बहुत सारे टॉयस हैं। चलिए आप इनसे खेलिए वन बाई वन। के पास ये कार है। ओह नो, वाओ वाओ। ये ये कौन लाया था? मेरे डैडी लाए थे, मिस्टर मनोज कुमार। ओके, तो आपके डैडी आपको बहुत प्यार करते हैं। हाँ, जब मैंने देखा था वीडियो पे, एम्बुलेंस अच्छी होती। कोई हो तो आपके डैडी ने आपको, देखो ये आपके लिए ट्रेन भेजी है। इस पे बैठ के आपको अपने भाई आदि के पास जाना है, यूएस जाना है। ट्रेन से पसंद करोगे, किससे पसंद करोगे? एलिफेंट से पसंद करोगे? बताइए आप अपने भाई के पास कहाँ से कैसे जाएंगे आप? मैं एलिफेंट से। एलिफेंट से। एलिफेंट जानते हो, बहुत ही डेंजर एनिमल है। नहीं, आप किससे जाओगे? किससे जाएंगे आप? एलिफेंट बहुत प्यारे होते हैं, इसीलिए एलिफेंट्स। ये देखिए बियर, ये भालू है, ये बहुत ही डेंजरस है होता है। इससे दूर है ना। और आप अपने भाई के पास हेलीकॉप्टर से जाना पसंद करोगे? यस, मैं भी ट्रेन से जाना पसंद करूंगा। ओके, तो आप ट्रेन से जाना पसंद करेंगे। तो आपके पास ये डायनासोर है, ये बहुत ही डेंजरस है, इसके दूर है ना। ओ नो। प्यारा डायनासोर, सबसे ज्यादा मैं इसको प्यार करती हूँ। ओके। और मेरा मनपसंद डायनासोर है। ओ ये रैबिट, अथर्व। ये रैबिट। आपको रैबिट पसंद है? अथर्व, आपको रैबिट पसंद है? पसंद है। ओ स्पोर्ट्स बाइक, वाओ। ओ नो नो, अभी इसने खाना नहीं खाया इसलिए चल नहीं पाता। इसके लिए भोजन की व्यवस्था करनी पड़ेगी, इसको खाना खिलाना पड़ेगा। ओ काऊ, आपको मिल्क पसंद है? यस, काऊ का मिल्क बहुत ही स्वादिष्ट होता है। नो यस, ये लायन लायन इस आपको खा जाएगा, दूर है ना इससे। ओ नो, ओ दिस इज टाइगर, टाइगर, दिस इज टाइगर। अब यस टाइगर्स। ये लाइट कार, लाइट कार आपको कहीं। ओके, और आपके पास एक डॉगी भी तो है। ये देखो डॉगी है, आपके पास तो डॉगी भी है, आपके पास कार भी है। इससे आप बहुत दूर बैठ के जा सकते हो, मार्केट जा सकते हो। ये टेडी बियर भी है आपके पास, बहुत सारे टॉयस हैं। किसने लाके दिए आपको बहुत सारे टॉयस? ये बताइए ये कौन सा एनिमल्स है? ये आपको पता है? ये हिप्पो है। वाह गुड। ये कौन सा एनिमल है? हिरन। ओ वाह। ये एनिमल्स है, फॉरेस्ट एनिमल है, वेरी डेंजरस एनिमल्स है ये।
Wow. Yes, this is car, small car. ये देख रहा ओ, आपके पास तो ट्रैक्टर भी है, ये बहुत अच्छा चलता है। पापा मेरे पास करो करना। ये आपके पास ट्रैक्टर है, इससे बहुत दूर जाते हैं। इससे हम वेजिटेबल से, इससे हम बहुत दूर जाते हैं। ये काम में आता है, इससे वेजिटेबल से उगाई जाती है, खेत में काम किया जाता है इससे और इसका ड्राइवर ही है एम्बुलेंस है। एम्बुलेंस नहीं, इसको यहाँ पे नहीं रखते हैं। एम्बुलेंस ख़राब हो गई लगता है, इसको लेके जाना पड़ेगा मिस्त्री के पास। इसको यहाँ पे इसको रख लो ऐसे, ठीक है। देखिए ये आपकी कार है, बहुत ही सुंदर कार है। ये किसने ला के दी है? देखिए चलती है, चल रही है आपकी कार। वाह वाह, ये कार बहुत समझदार है। देखना, ये देखो, ये किसी का एक्सीडेंट नहीं करती है। ये वेरी इंटेलिजेंट कार, ये किसी को टक्कर नहीं मारती कभी भी। ये क्योंकि इसको पुलिस से बहुत डर लगता है। देखिए जैसे कि ये आ रहा है इसके पास, तो ये देखो मुंह पर जाएगी, इसको टक्कर नहीं मारेगी। ये देखिए, ये इसको बचाएगी है। ये देखिए, ये देखना, ये देखना, ये देखिए है, ये देखिए है। ये तो बहुत समझदार है, ये किसी को नहीं मारती है। ये ऑटोमेटिक कार है, सुपर कार। आपको किसने ला के दी है? आपके डैडी ला के दी है। ये तो सुपर कार है, ये तो इससे तो एक्सीडेंट भी नहीं होता है। देखिए ये बहुत सुपर कार है, ये नहीं एक्सीडेंट करती है, ये बहुत ही इंटेलिजेंट है। देखना है ना, ये किसी को नहीं मारती है। ये पुलिस कार है, ये क्योंकि इसको पुलिस से बहुत ज़्यादा डर लगता है ना। आपका डायनासोर कहाँ है आपका? ओह नो, वाह वाह। चलिए आप बैठिए, आप कार पे बैठो, उस पे। कहाँ जाना आपको? कहीं जाना है ना? चलिए बैठिए। देखिए ये सानवी है, इस पे अपनी गाड़ी पे अब घूमने के लिए जा रहे हैं। और ये अतर भी इनके भाई हैं, ये भी दीदी के साथ जा रहे हैं घूमने के लिए। चलिए बैठिए। बहुत सारे टॉयज हैं इनके पास। ओह नो, चलिए बैठिए। एलिफेंट्स हैं, वाओ वाओ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो उसको सब्सक्राइब करो, ताकि हम आपको अच्छी वीडियो और ला के दें। दिस इज डायनासोर्स, दिस इज फायर ट्रक, दिस इज कैट, दिस इज जेलोफोन, दिस इज टॉर्च, दिस इज डॉल, दिस इज डॉग, दिस इज big car, super car, this is small car, this is tractor, this is police car. Yes. Oh no, sports car. Oh no. Ooh. This is animals, deer, this is lion, this is super car, this is elephants, this is teddy, this is helicopter, this is lion, this is cat, this is rabbit, this is cow, this is train, this is a small car, this is VR, this is lizard, this is ambulance, this is trolley of tractors,
दिस इज सानवी, दिस इज अथर गंगवार, अरे मोर टॉइस। वाह, ये डॉल कहाँ जा रही है आपकी? ये कार से, सुपर कार से किस साइड जा रही है? कहाँ जा रही है आपकी डॉल ये? ओहो, देखिए ये अथर्व की कार है ये चलती भी है, बड़ी फास्ट कार है, बहुत तेज चलती है इनकी कार ये, है ना? लो दीदी को दो बेटा, दीदी बहुत प्यारी है, वेरी वेरी इंटेलिजेंट है, वेरी स्मार्ट है। आपका डायनासोर कहाँ है? आपके पास बेटा जेलोफोन भी है, कहाँ है वो? दिखाओ उसको। आपको उसको बजाना आता है? वाह, डायनासोर, डायनासोर, दिस इज डायनासोर। सिट हियर, मतलब सिट हियर। ओके, आपका डॉग ही कहाँ है? डॉग। वाह, ओह दिस इज पेट एनिमल्स। वाह, ओह नो, वाह, हेलो, ओके, ये देखिए मेरी मेहंदी, ये मैंने पूजा में लगवाई थी। ओके, यहाँ मैं क्या रोज पूजा होती है, इसलिए मैंने मेहंदी लगवा ली। ओके बेटा। और दिया ओह, ये रिंग है आपके पास, ये कछुए की रिंग है, कछुए वाली। ये राजकुमार की रिंग है, लीजिए। ओ कैचा, इस पुलिस कार। ओ नो, वाओ, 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 वाओ। देखिए आपकी कार है, वो बिग वाली जीप, वो उसको चलाओ क्या? उसको, यस, हाँ, बिग कार को चलाओ। वाह, नो, यू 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 यू, पुलिस आ गई लगता है, कहीं एक्सीडेंट हो गया है। वाह,